हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट जेडेक्स कफ सिरप। आज हम बात करने वाले हैं गाइस जेडेक्स कफ सिरप के बारे में। तो इसमें सबसे पहले हम जानेंगे कि इसके यूजेस के बारे में, कि हम इस सिरप को कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम जानेंगे कि इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, कि इस सिरप को पीने के बाद में हमारी बॉडी पर ये किस तरह से इसके साइड इफ़ेक्ट रहते हैं। और लास्ट में हम जानेंगे कि इसके वर्क के बारे में, कि ये किस तरह से वर्क करती है, कि इसका क्या वर्क रहता है हमारी बॉडी पर, या कह सकते हैं हम खांसी को जड़ से ख़त्म करने वाली सिरप, या खांसी से तुरंत राहत देने वाली सिरप। तो इन सभी टॉपिक को आगे हम कवर करेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। सो गाइस, सबसे पहले हम जान लेते हैं जेडेक्स कफ सिरप के बेसिक वर्क के बारे में। तो जेडेक्स कफ सिरप जो होती है हमारी दो मेडिसिन से मिलकर के बनी होती है, जिसमें से सबसे पहले जो हमारे पास होता है क्लोरफेनामाइन मलेट होता है, और सेकेंड हमारे पास जो ड्रग रहती है इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथाफेन हाइड्रोब्रोमाइड होता है, जो कि हमें सूखी खांसी में राहत दिलाता है। क्लोरफेनामाइड मलेट एक एंटी एलर्जिक है, जो कि केमिकल मैसेजर हिस्टामिन के इफ़ेक्ट को ब्लॉक करके और एलर्जिक से जुड़ी खांसी को कम करने में हमारी हेल्प करता है। और डेक्स्ट्रो जो सेकंड हमारे पास ड्रग होती है, वो जो वर्क करती है डेक्स्ट्रो मेथाफोन हाइड्रोब्रोमाइड, एक कफ सब्रवेसेंट है, जो कि खांसी से हमें रिलीफ दिलाता है। तो ये हमने आपको बताया है जेडेक्स कफ सिरप के बेसिक वर्क के बारे में। इसके नेक्स्ट हम जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में और इसके यूजेस के बारे में। सो अब हम जानते हैं गाइस इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। जेडेक्स जो सिरप है उसके साइड इफ़ेक्ट की अगर बात की जाए तो हमारा स्टमक अपसेट हो जाता है, यानी कि कभी कभी अपसेट भी हो सकता है। और इस सिरप को पीने के बाद में क्या होता है कि स्लीपिंग्स कोज हो सकती है, और डिजीनेस भी कोज हो सकता है। यानी कभी कभी क्या होता है कि हमें स्लीपिंग सी होती है, हल्की सी नींद सी आ सकती है सिरप को पीने के बाद में, और हल्का सा हमारा सर भी चकरा सकता है, या हमें हल्का सा चक्कर सा भी आ सकता है। सो अब हम नेक्स्ट जानेंगे इसके बेसिक यूज़ के बारे में, कि हम इसको कहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो जेडेक्स कफ सिरप इज़ यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ। जी हाँ, आप इसको ड्राई कफ में यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी पेशेंट को ड्राई कफ हो रहा हो तो आप बेझिझक ये जो जेडेक्स कफ सिरप है उसको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सी यू, टेक केयर, बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग मी।